हाँ। सभी को मेरा राधे राधे। तो हम पहुंच गए हैं दार्जिलिंग जू, जो पे यहाँ पे इतने सारे जानवर हो रखे कि कुछ समझ ही नहीं आ रहा था। कई सारे तो मुझे समझ ही नहीं आ रहा था कौन से जानवर मैंने पहले देखा ही नहीं, फर्स्ट टाइम देख रही हूँ ऐसे ऐसे कई सारे जानवर। ये तो है शेर, भाई साहब ऐसा धाड़ मार रहा था कि पूछो ना। किसके? कहाँ? देखो ना, दोनों साइड में दांत नहीं निकला बड़ा सा। वहाँ देखिए जूम ज्यादा हो गया। छोड़ो। जैसे कुत्ता का मेरे दवांश का तो ये सबसे फेवरेट है, मतलब ऐसी जगह उसको बड़ा मन करता है जाने का, उसे बहुत अच्छा लगता है। कब से परेशान था मम्मा कब चलेंगे जू, कब से चलेंगे। तो फाइनली हम लोग पहुंचे हैं। देख सकते हैं बहुत सारे जानवर हैं। हमने कोशिश की है कि हम सब देखो, वैसे ये तो मुझे बिल्कुल समझ ही नहीं आ रहा थी क्या है। ऐसे बहुत सारे ना बिल्कुल डरावने से लग रहे थे, बट मजा आ रहा है। जाना चाहिए, हर जगह जाना चाहिए देखने। और अगर टिकट की बात करूँ ना, तो यहाँ का जो टिकट था 110 रुपये पर पर्सन था टिकट। सबके लिए था, बच्चों के लिए भी था, दिवांश का भी शायद लगा हुआ था। हाँ सबका लगा था। तो 110 रुपये है। बाकी व्यू की बात करें ना यार, बिल्कुल अल्टीमेट व्यू था। इतना शांति, इतना सुकून, इतना अच्छा लग रहा था ना। और बहुत बड़े एरिया में ये जो है हिमालय पर्वत रोहण संस्थान, मतलब बहुत बड़े एरिया में पूरा ये बना हुआ है। कई सारी चीज भी अंदर है यार, बहुत सारे पेड़ वेड़, इतने अच्छे अच्छे फ्रूट्स वगैरह सब फल थे। इतना बढ़िया लग रहा था वहाँ पे जाके, मन कर रहा था थोड़ी देर बैठे, बहुत अच्छा था। बट ठंड भी बहुत ज्यादा थी। बट हम लोग सोच रहे इतनी ज्यादा ठंड नहीं हो तो आप जब भी जाएं विंटर के कपड़े वगैरह सब लेके जाएं। हम लोगों तो सोचे यार कि नॉर्मल ठंडी होगी, इस वजह से हम लोग नॉर्मल कपड़े लेके, बट काम चल गया था। कई सारी चीजें हम वहीं से खरीद लिए थे। टॉय ट्रेन पे बैठने का बड़ा मजा था कि पूरा दार्जिलिंग जो है टॉय ट्रेन से बैठ के जाएंगे, बट ऐसा हो नहीं पाया क्योंकि टिकट्स वगैरह अवेलेबल नहीं थी। क्योंकि हम लोग का सडन प्लान बना। अगर आप पहले से प्लान जाते हैं तो ऑनलाइन टिकट्स वगैरह आप जो है टॉय ट्रेन का ले सकते हैं, और पूरी दार्जिलिंग का नज़ारा आप टॉय ट्रेन से ले सकते हैं। तो सच में आपको और मजा आएगा, बहुत अच्छा लगा। जो टॉय ट्रेन था ना सच में बहुत अच्छी लगती थी। मेरी दीदी का तो बहुत मन था बट हो नहीं पाया। नेक्स्ट टाइम हम सब ने सोचा है कि दार्जिलिंग तो 2 दिन पर्याप्त है। 2 दिन में आप पूरा सब कुछ घूम सकते हैं। अगर आपने कार वगैरह बुक कर ली 2 दिन में पूरा हर जगह आप जा सकते हैं। बाकी आपको हमने सोचा हम लोग स्टेशन से ही गैंगटोक जाएंगे, तो जो है गैंगटोक जो है हम लोग टॉय ट्रेन से ही जाने का सोचे हैं। बाकी देखते हैं जब कब जाना होगा, क्योंकि टिकट्स वगैरह मिल नहीं रही थी और हमारी छुट्टियां भी ज़्यादा नहीं थी, वापस आना था, इस वजह से हम गैंगटोक नहीं गए। बट नेक्स्ट टाइम दीदी बोली है कि हम लोग गैंगटोक जरूर जाएंगे। यहाँ पे मंदिर थी जो कि बहुत अच्छी लग रही थी। हम लोगों ने यहाँ पे दर्शन की, काफ़ी सारी चीज़ें थी, छोटी मोटी कई सारी चीज़ें थी जो हम लोग। बाकी जानवर तो यार हर तरह के जानवर थे, छोटे से बड़े हर तरह के जानवर थे, जो हमने कोशिश की है। पिछले वीडियोस में भी कुछ मैंने आपको दिखाया था, कुछ इस वीडियोस में है जो मैंने बनाया, वो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। यहाँ पे व्यू ना सेल्फी पॉइंट था जहाँ पे हम लोगों ने फोटोज वगैरह क्लिक करवाई, देवांश मैं। और यहाँ पे उसको कुछ खाने पीने का मन किया तो हमने यहाँ पे आइसक्रीम, देवांश को मेरा मतलब है कि कहीं घूमो फिरो कोई दिक्कत नहीं, बट उसको खिलाते पिलाते रहो, बिना खाए पिए वो चल नहीं पाता है। तो यहाँ पे गया वो आइसक्रीम वगैरह लेने। यहाँ पे व्यू बहुत बढ़िया था। हम लोगों ने वीडियोस फोटो सब कुछ क्लिक करवाई, काफी देर तक यहाँ बैठे थे। यहाँ पे जो ना कितने सारे पेड़ दिख रहे हैं, यहाँ पे बहुत सारे फ्रूट्स लगे हुए हैं। कई सारे तो समझ नहीं आ रहे थे बट इतना बढ़िया लग रहा था, कलरफुल। तो वही मैं दीदी को बता रही, दीदी कितना अच्छा लग रहा है। देखो नीचे तो बिल्कुल इतनी नीचे, मतलब लग रहा था हम लोग कितने पहाड़ के ऊपर चले गए हैं। नीचे कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा, तो कोहरा तो बहुत ज्यादा था। देखो यहाँ पे मुझे लग रहा था ये संतरा है, बट पास जाने से लग रहा कुछ और लग रहा था, जिसे कहने संतरा नहीं कुछ और है। बट जो भी हो अच्छा, बहुत अच्छा लग रहा था, बहुत बढ़िया सुकून लग रहा था। बट नीचे देखो ना यार, ध्यान से देखते लगता है यार बहुत ज्यादा ही हम नीचे हैं, मतलब सॉरी ऊपर है, नीचे मतलब कि अब हम वापस जाएंगे तो कितना नीचे जाना पड़ेगा। वहां पे ना एक चीज मुझे लग रही थी कि हर कुछ ना आपको, जैसे हम लोग यहाँ ऊपर चढ़ते हैं ना, वहाँ पे हर जगह नीचे जैसे जाना पड़ रहा था। बाकी यार बस एक चीज की दिक्कत है, यहाँ की 1 वे है। 1 वे की वजह से ट्रैफिक वगैरह बहुत ज्यादा लगता है, क्योंकि गाड़ी जा भी रही आ रही, जिसकी वजह से हम लोग को एक एक जगह पहुंचने में काफी टाइम लग रहा था। दूसरी चीज की यार खाने पीने का, जब भी जाए प्योर वेजिटेरियन है तो बहुत दिक्कत होती है। आप को पैकेट की चीजें, फ्रूट्स वगैरह यही खा सकते हैं, क्योंकि हर जगह आपको नॉन वेज ही मिल रहा था। बस ये मुझे थोड़ा सा कम अच्छा लगा। बाकी फिर हम लोगों ने, इसलिए हम ज्यादा कुछ खाए नहीं थे। हमने सोचा कि पहले खाना नहीं खाए, मतलब पैकेट्स की चीजें वगैरह, आइसक्रीम, कोल्ड ड्रिंक, ठंड में भी कोल्ड ड्रिंक आइसक्रीम खाए, मजा आ रहा था। बट फिर फाइनली हम लोगों ने ढूंढ लिया था, जो मैं भी आपको हम लोग
लोगों ने कर ली थी, जो कि मैं अभी आपको लास्ट में दिखाऊंगी। हम यूपी वाले हैं यार, यूपी वाले कोई जुगाड़ न करे तो ऐसा हो ही नहीं सकता, कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ तो होगा ही। तो हम लोग अपना जुगाड़ कर लिए, बाकी सब जानवर दुखया सो रहे थे, डर भी लग रहा था कि भाई साहब उसके बम से बाहर ना आ जाए, बट ऐसा कुछ नहीं है। बट देखने से सच में डर लग रहा था। चलो गुफा भी बनी है, हाँ देखो गुफा, पूरा जंगल इधर से, पूरा जंगल से सब बनाया गया। और क्या। जहाँ पे हम और देवांश जा रहे थे उधर साइड, तो दीदी पता नहीं कब चुपके से वीडियो हमारी ले ली। क्लिक नहीं करे। कुछ चीजें ना हम कैमरे में लेना चाह रहे थे, बट उस तरह आ नहीं रहा था। बट अगर आप सामने से जाएंगे तो एक बार जरूर जू जाइएगा, तो आपको बहुत अच्छा लगेगा। आपको हर तरह के छोटे बड़े जानवर बहुत सारे दिखेंगे, आपको बढ़िया लगे। देवांश की तो सबसे फेवरेट जगह है, यहाँ पे जाने के लिए तो बिल्कुल करा था, डैडू कब चलेंगे, मम्मा कब चलेंगे। तो यहाँ पे देखो, तुम पास से जाओगे ना बिल्कुल लगे यार तुम्हारे पास में आ गया। बट ऐसा मतलब जितने बच्चे थे ना, ज्यादातर तो वहाँ पे बच्चे ही सब लोग जा रहे थे, जू वगैरह में तो बच्चे ही जाते हैं। बट जीजा कह रहे थे यहाँ पे तुम लोगों ने क्या देखा, हम लोगों ने कहा बहुत सारे जानवर देखे। देवांश बोला आपको क्या पता, अब इतनी अच्छी जगह तो आए हम लोग। यहाँ पे देखो ये सब बना हुआ था, हम लोगों ने कहा चलो फोटोज हम लोग भी चाहते, क्योंकि यहाँ पे ऐसे जैसे कई कोई 2-4 लोग खिंचवाने लगे तो सबके सब जाने लगते हैं, तो भीड़ बहुत ज्यादा हो गई थी। तो जेजे बोले कि चलो आगे चलो, आगे फिर मिलेगा वहां पे खिंचाना, जबकि आगे नहीं मिला था, दूसरा मिला था। फिर दूसरे वाले में हम लोग दोनों आके बैठ गए, हम बोले हम यहाँ पे जाके खिंचवाए, खाली था। तो हम और देवांश फटाफट बैठे, तो मैंने दीदी को कैमरा दिया, दीदी खिंचाए। जीजू देखो यहाँ पे हंस रहे थे, हम लोग का मजाक उड़ा रहे थे। और आया दौड़ता हुआ से देवांश का, बोला मौसी मौसी जल्दी जल्दी वीडियो बना लो, फोटो खींच लो, वीडियो बना लो, कितना मस्त व्यू है। हमने बोले ठीक है रुको बनाती हूँ। भाई साहब देख के तो मुझको इतना डर लगता है, ये मुझको भालू है कि क्या है मुझे समझ में नहीं आया, पर कुछ तो यार बिल्कुल डरावना सा भालू जैसा ही लग रहा है। कितना खतरनाक, स्लिम भालू नहीं देखे थे पास से, मैं खुद नहीं देखा था, वाइट भालू भी होता है। चलो आओ यार चलते चलते, क्योंकि बहुत बड़े में बना हुआ, चलते हम थक गया था। हम बोले आप उन थोड़ा रिलैक्स कर लेता है बैठ के, तो मैं थोड़ी देर के लिए बैठ गई, दीदी लोग भी बैठ गई थी, हम थोड़ा रेस्ट किए। हम बोले फिर आगे चलेंगे, आप आगे की तरफ चलना शुरू कर दी। यहाँ पे बहुत अच्छा बना हुआ है। हाँ ये है तो हम क्या मैं ढूंढ रहा हूँ। आओ चलो, क्या है ये? हंस। हाँ देखा, ये पैरट। ये क्या है? हमारी आ रही से तभी तो नहीं आ रहे जंगल, पूरा जंगल। चलो फिर जल्दी निकलो अब। हाँ हो गया, देख ली। वो तो म्यूजियम वाला वहाँ। कहाँ? चलो हाय हाय, फिर इधर आएगा। ओ बैठ, हिलाओ मत हमको। बहुत सुंदर बनाई है। बाबू खड़े रहना, तुमको भी ले लूंगे। इधर जल्दी उतारो। वो अपने घर में गई, कहीं हिला ना दो। चलो ये क्या है? अच्छा वो है। यहाँ पे ना कई कलर के पैरट थे, इतने सुंदर सुंदर ना, मैं आपको क्या बताऊँ। मतलब पास से देखेंगे ना सच में बहुत सुंदर, बहुत बेहतरीन, क्यूट क्यूट से लग रहे थे, अधिक कलरफुल थे ना। इतना अच्छा वीडियो में आया नहीं जितना पास से हमें लग रहा था।
सुंदर सुंदर है राम। हाँ यार बहुत सारे हैं। सबका खाना के लिए इसमें रखे हैं ना। यहाँ पे अच्छा व्यू था। हमने बोला देवांश आओ वीडियो बना दे, तो भाई 25 नखरे दिखाने लगा। बोला नहीं ऐसे नहीं, मैं खुद से बनाऊंगा। हम कहे जाओ, नहीं बनाऊंगा मैं तुम्हारा वीडियो। ये क्या है? घुमा दिया यार यहीं से। तभी तो नहीं आ रहे थे। जंगल पूरा जंगल। चलो फिर जल्दी निकलो अब। हाँ हो गया, देख लिए। वो तो म्यूजियम वाला वहाँ। यहाँ पे जो एक्वेरियम बना हुआ था भाई साहब, इतना खूबसूरत, इतना सुंदर था ना। गुफा गुफा से जाते हुए देखो, इतना बढ़िया लग रहा था, अल्टीमेट लग रहा था बिल्कुल। बस मजा आ गया बिल्कुल देख के। आप जब भी जाइएगा तब की ओर जरूर जाइएगा, आपको सच में बहुत अच्छा लगेगा। उतना वीडियो में अच्छा नहीं आया जितना आप सच में वैसे आपको बार बार बता रही हूँ, उतना आपको पास से बहुत अच्छा लगेगा, बहुत बेहतरीन लगेगा कि आपका जो 110 रुपये लगा हुआ है टिकट का, वो आपको पैसा वसूल है। इतना सुंदर एक्वेरियम लग रहा है। आप देखिए, आप उन तो देख के सामने से आया है और आप सबके साथ भी शेयर कर रही हूँ। धीरे तुम बढ़े चलो, धीरे तुम बढ़े। हाँ बना रहे हैं। क्या है? हाँ बना दिया। अरे भाई वो नहीं आ रही। चलो बुला रही है। सुन लिया आ रहा है। तो देखो आ रहा है। बस इतना ही था। कहाँ गई मम्मा? टाइगर। चलो गुफा भी बनी है। हाँ देखो गुफा, पूरा जंगल इधर से, पूरा जंगल सा सब बनाया गया। और क्या। हम लोग घूमी करके निकल दिए अपने होटल की तरफ, जिधर हमारा रूम है। वो जो भी मतलब कार बुक किया था उन्होंने हम लोग छोड़ देंगे आज रात में। उसके बाद हम लोग उन्हीं से पूछ रहे हैं कि बेस्ट खाना किधर मिलेगा, तो वो बता रहे हैं कि मारवाड़ी का है एक जगह पे। आपको वहाँ जाएंगे तो आपको शुद्ध बिना लहसुन प्याज का आपको खाना मिलेगा, तो आप वहाँ पे जाके खा सकते हैं। मारवाड़ी का वैसे भी हर शहर में हर जगह रहता ही रहता है। जो खाना होता है ना बिल्कुल टेस्टी होता है, बढ़िया होता है, बिल्कुल जैसे घर जैसा होता है। तो उन्होंने बता दिया, हम लोग की हेल्प की। और जहाँ हम लोग रहते हैं, जहाँ पे हम लोग सॉरी रहते नहीं है तो भी गए हैं, जहाँ पे मतलब हमारा होटल है वहीं आसपास में ही है वो मारवाड़ी का जो खाने का है। तो हम ढूंढते हम पहुंच गए। तो जहाँ भूख बहुत ज्यादा लगी हुई, तो हम लोग जा रहे हैं खाना खाने। सच बता रही हूँ, खाना बिल्कुल सादा सिंपल टेस्टी खाना था, बिल्कुल बढ़िया था, जैसा घर जैसा खाना था। काफी सारी चीजें, 2 रंग की सब्जी, दाल, कढ़ी, चावल, रोटी, पापड़, सब कुछ था। मजा। तो चलो अपने रूम पे चलते हैं और सोते हैं। मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आपको जय श्री राधे।